अमेरिकार रोग नियंत्रण और निराकरण केन्द्र एवं गांबिया स्वास्थ्य कर्तृपक्ष मिलित तदंतरू जनापड़ी जे गांबिया शिशुं मृत्यु एवं भारत में निर्मित दूषित कफ सिरप सेवन मध्य एक संपर्क रही। शुक्रवार दिन प्रकाशित सीडीसी रिपोर्ट में कहुଯାଇଛି जे गांबिया पक्षर आमदानी औषध में डाइथिलिन ग्लाइकोल किंबा इथिलिन ग्लाइकोल अपमिश्रित होता। द्वारा शिशु मान किडनी गुरुतर भाव प्रभावित होता। एणु एही औषध सह शिशु मृत्युर संपर्क रही। गत अक्टोबर 2022 में विश्व स्वास्थ्य संगठन एक सतर्क सूचना जारी करी कहिथिला जे भारतर कंपनी मेड इन फार्मास्यूटिकल्स लिमिटेड गांबिया को जोगाई दिया जाउथबा 4 प्रकार कफ सिरप गुणवत्ता आशानुरूप नुहे। सेहीपरि हु दाबी करिथिला जे एही कफ सिरप गांबिया शिशुं मृत्यु सहित जड़ित रही। भारत में मध्य तदंत निर्देश दि जाइथिला। भारतीय औषध महानियंत्रकों पक्षरु यार तदंत भी करा जाइथिला। सहित गांबिया को रफ्तानी सिरप बैच को जबत मध्य करा जाइथिला।